अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ आप मज़े में होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। जैसा कि आजकल बहुत ज़्यादा टेंशन फैली हुई है, हर बंदा परेशान है। एक वायरस जिसका हर जगह, हर कोने, हर ऑफिस, हर जगह जिक्र हो रहा है और वो है कोरोना वायरस। आखिर ये कोरोना वायरस है क्या जिसने सबको इतना परेशान कर रखा है? ये एक नया वायरस है जो जानवरों से इंसानों के अंदर मुंतकिल हुआ और अब ये एक वायरल डिजीज है और अब एक इंसान से दूसरे इंसान को जो इफेक्टेड होता है और ये फैलता चला जा रहा है। दोस्तों, अल्लाह ताला ने इस दुनिया में जो भी कोई मुसीबत या बीमारी जब भी कभी आती है तो उसका इलाज भी अल्लाह ताला ने किसी न किसी सूरत में हमें बता दिया हुआ है। आज मैं आपसे शेयर करूंगा एक बड़ा ही सिंपल और देसी टोटका जो आप करेंगे तो यकीनन आप इस वबा से काफी हद तक महफूज रहेंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि ये इलाज है और बिल्कुल आप महफूज हो जाएंगे, लेकिन इसके करने से बहुत सारी वायरल डिजीज जो हैं वो खत्म हो जाती हैं, स्पेशली गले का दर्द, जुकाम, नाक का बहना और यही इलामात क्योंकि कोरोना की हैं तो आप ये टोटका बड़ा ही सिंपल और देसी है, आप करें और मैं उम्मीद करता हूं कि आप जब ये करेंगे तो इसके आपके रिस्पॉन्स बहुत पॉजिटिव आएगा। मैं खुद जुकाम, फ्लू और इन चीजों से बड़ा मुतासर होता था, एंटीबायोटिक खाता था और बड़ा ही देर तक ये मेरे साथ सिलसिला रहता था और मैं बड़ा परेशान होता था। जब से मुझे ये टोटका पता चला है मैंने खुद पे अप्लाई करना शुरू किया है और अल्हम्दुलिल्लाह कि जब कभी भी मुझे फ्लू होता है या मेरे गले में दर्द होता है मैं ये करता हूँ और 3 दिन में बगैर कोई मेडिसिन लिए 1, 2, 3 दिन में मैक्सिमम ये खत्म हो जाता है और बहुत ही सुकून मिलता है। पहले आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को हिट करते जाएं ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस आप दोस्तों तक पहुंच सके। जी तो व्यूअर्स, मैं आ गया हूँ किचन में और वो जो देसी टोटके की मैं आपसे बात कर रहा था वो बनाना सिखाऊंगा कि वो कैसे बनाते हैं। इंशाल्लाह आप वो बनाना सीखेंगे और जब वो आप इस्तेमाल करेंगे तो आप मुझे दुआएं देंगे इंशाल्लाह। सबसे पहले मैं चूल्हा ऑन करूंगा। केटल में मैं 2 कप पानी लूंगा। आप अपनी रिक्वायरमेंट पे लेना, अगर घर में ज्यादा लोग हैं तो आप पानी ज्यादा ले लेना, क्योंकि हम कम लोग हैं, हमें सिर्फ 2 कप ही चाहिए होते हैं 3। तो मैं लूंगा मैंने लिए हैं 3 कप पानी। जब तक ये गरम होता है तो तब तक मैं अदरक के कुछ पीस जो है वो तैयार कर लेता हूँ। दोस्तों, इसके लिए अदरक जो है वो बहुत ज्यादा अदरक नहीं चाहिए। अगर आपके 3 कप आप 3 कप कहवा बना रहे हैं तो आप छोटे छोटे जो है 3 या मैक्सिमम 4 पीस इसके अंदर अदरक के डाल लें। पानी गर्म हो रहा है, इतनी देर में मैंने ये अदरक काट ली है पीसेस में। मैंने ये, अगर आपको ज्यादा प्रॉब्लम है तो आप ये थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि अगर 3 कप हैं तो आप ये 3, 4 या मैक्सिमम 5 पीस इसके अंदर डाल दें। इसके बाद आपने करना ये है कि आपने एज पर रिक्वायरमेंट, अगर आप ज्यादा पीना चाहते हैं तो ज्यादा, अगर आप कम चीनी पीते हैं, कम चीनी यूज करते हैं तो फिर आप इन 3 कप में सिर्फ जो है वो 3 चम्मच ही चीनी के इस्तेमाल करें। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इसमें आप चीनी कम रखें, क्योंकि इसका जायका जितना कड़वाहट वाला होगा उतना ही आपके गले को सुकून देगा, आपको आपके नज़ला में और आपके फ्लू में आपको उतना ही ज्यादा सुकून मिलेगा।
इसके बाद जो अगला काम करना है वो लेनी है दालचीनी, और दालचीनी का छोटा सा पीस डालना है, क्योंकि मेरे 3 कप हैं तो मैं इतना डाल रहा हूं। ठीक है, अगर आप ज्यादा बना रहे हैं तो आप ज्यादा डालिएगा। इसके बाद कुछ सौंफ इसके अंदर डाल दें। सौंफ भी कम ज्यादा आप अपनी चॉइस पे कर सकते हैं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है क्योंकि ये सारी देसी चीजें हैं, तो इसके फवायद ही फवायद हैं, कोई इसका साइड इफेक्ट नहीं है। मेरे पास पुदीना अवेलेबल नहीं है, अगर आपके पास फ्रेश पुदीना है या खुश्क पुदीना है तो वो आप इसके अंदर वो भी डाल सकते हैं, उससे ये और ज्यादा जो है इसकी ये और ज्यादा सूटेबल हो जाएगा और इसके फवायद और ज्यादा बढ़ जाएंगे। जब पानी थोड़ा सा बॉयल होना शुरू हो जाए तो इसका एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जुज़ जो अभी मैं इसमें डालना है, मैंने अभी डाला नहीं है, थोड़ा सा पानी हल्का सा गर्म हो जाए, बॉयल हो जाए तो मैं वो इसके अंदर डाल दूंगा। तकरीबन ये 1 चम्मच है, ये 1 चम्मच जो है ये ग्रीन टी है, ये खालिस होनी चाहिए, ये आप मेक श्योर कर रहे हैं कि ये खालिस होनी चाहिए। अब क्योंकि पानी बॉयल होना शुरू हो गया है तो ये ग्रीन टी जो है मैं इसके अंदर डाल दूंगा। अब इसको थोड़ी देर के लिए मैं ढाँप दूंगा, तकरीबन आप इसको 5 से 8 मिनट तक आप इसको ढाँप के रखें और ये अच्छे से बॉयल हो जाए। मोस्टली लोग ये करते हैं कि ग्रीन टी बिल्कुल एंड पे डालते हैं और उसको ज्यादा बॉयल नहीं करते, लेकिन जब आप ये टोटका बना रहे होंगे, ये वाली ग्रीन टी बना रहे होंगे, तो इसको आपने अच्छे से बॉयल होने देना है। जब इसको अच्छे से जोश आ जाए, ये तैयार हो जाए, जैसा कि अभी तैयार होगा तो मैं आपको बताऊंगा, तो ये रोजाना सोने से पहले, स्पेशली इन दिनों में जब कोरोना का बहुत ज्यादा इशू है, हर बंदा परेशान है कि खुदा ना खास्ता उसको ना हो जाए, अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़ो-मान में रखे। ये कावा आप सोने से पहले अपने बच्चों को भी पिला सकते हैं, खुद भी पिएं और अपने बच्चों को भी पिलाएं, और जितने दिन तक ये इशू रहता है आप मुसलसल पीते रहें। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ये बिल्कुल देसी चीजें हैं, सिंपल है। इससे जो है वो इंशाल्लाह अगर आपको फ्लू हुआ है, आपके गले में सोजन है या कोई भी ऐसी इलामात है जिससे आप टेंशन में हैं कि मुझे कहीं कोरोना तो नहीं हो रहा, तो आप इसको इस्तेमाल करें, यकीनन आपको फायदा होगा। अगर आपको इससे बेनिफिट हो तो आप अपने दोस्तों से जरूर शेयर कीजिएगा। आप मेरी इस वीडियो को लाइक भी करें और अपने दोस्तों से भी जरूर शेयर करें। इसको सदका जारिया समझ के दूसरों से शेयर करें ताकि किसी को भी इस तरह का सवेयर किस्म का फ्लू हो, गले का दर्द हो, या उसको बोलने में प्रॉब्लम हो रही हो, या उसको बहुत ज्यादा नाक बह रही हो, ये अगर वैसे नॉर्मली जब ये कोरोना वायरस खत्म हो जाए और इसके अलावा नॉर्मली कभी भी आपको फ्लू होता है, आपको कोई इस तरह का इशू होता है, तो आप इसको ट्राई करें, आपको इंशाल्लाह आपको अफाका होगा। जी 10 मिनट हो चुके हैं और ये जैसे आप देख सकते हैं कि ये बहुत अच्छे से बॉयल हो रहा है और इसका कलर भी जो है वो चेंज हो गया हुआ है। आप देख सकते हैं जैसे कि अब ये बहुत अच्छे से बॉयल हो चुका हुआ है। तो अब ये रेडी है। इसको मैं आग को करूंगा बंद और इसको मैं यहाँ से उठा लेता हूँ। आप अगर इसको देखें तो अब आपको ये बेहतर तरीके से नजर आएगा। और इसके साथ साथ आप देखते जाए, मैंने इसके साथ जो है वो लीमू भी रखा है। 2 कप है तो तकरीबन उसका हाफ पार्ट जो है वो आप 1 कप में यूज कर लें। लीमू के अंदर विटामिन सी होता है और विटामिन सी स्पेशली इन डिजीज के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होता है, जैसे कि ये आजकल हर बंदा ये चीज जानता है। तो आप ये साथ लीमू भी ट्राई करें, इसका जायका भी बहुत मजे का हो जाएगा और आपको जो है वो इस
तरह की वायरल डिजीज से अफाका भी होगा। चलें, तो ये मैंने 2 कप तैयार किए हैं, एक मैंने अपने लिए और एक मैंने आप लोगों की भाभी के लिए तैयार किया है। अगर आप लोगों को इससे बेनिफिट हो तो मेरी इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा इस तरह की अच्छी वीडियो मैं आपसे शेयर कर सकूं। तो अब ये रेडी है, थोड़ा ठंडा हो जाए तो मैं इसको एंजॉय करता हूं। आप भी घर पे ट्राई करें, उम्मीद करता हूं कि आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। ये तैयार हो चुका है कहवा, और ये बहुत ही मजे का है, इसका जायका भी बहुत मजे का है। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें। बाय बाय।